अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आप देख रहे हैं अली हेल्थ केयर चैनल। दोस्तों आपको किसी भी मेडिसन की इंफॉर्मेशन की ज़रूरत है तो हमारे चैनल को विज़िट करें और कमेंट्स में बताएं। जैसे कि आपके सामने वायलिन सिरप मौजूद है। अगर किसी भाई को खांसी या किसी के घर में बच्चे को खांसी है, ये बहुत अच्छा सिरप है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये हर्बल है। गले में ख़राश और खांसी, जितनी मर्ज़ी खांसी हो, और ये बहुत ही अच्छा सिरप है, 1-2 दिन में क्लियर कर देगा। मीन तो ये बेहतर ये है कि फ़ौरन ही कंट्रोल करता है, लेकिन इसकी डोज़ इसके ऊपर लिखी होती है उम्र के लिहाज से, या आप किसी डॉक्टर से मशवरा कर सकते हैं। लेकिन खांसी और गले की ख़राश के लिए ये बहुत अच्छा सिरप है, इसे ज़रूर इस्तेमाल कीजिए।